मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से आज हमारा यूथ है पूरा सोशल मीडिया पे ही डिपेंडेंट है सुबह उठता है और अपना जो भी डाटा उसके पास होता है उसे ख़त्म करता है और उसका दिन भी शायद वहीं ख़त्म हो जाता है क्योंकि उसे बस पूरे दिन उस पर ध्यान देना है उसी पे रहना है अगर वो स्टडी भी करता है तो वो उसी से ही करेगा और अगर वो एंटरटेनमेंट भी करता है तो वो उसी चीज़ से करेगा तो मुझे सिर्फ ये जानना चाहूंगी कि आ, अगर यूथ को कुछ जानना है या यूथ को कुछ बताना हो तो किस तरीके से बताया जाए क्योंकि सोशल मीडिया जो उसे दिखाएगा उसे वही पता चलेगा और कुछ उसको पता नहीं चलेगा तो किस तरह यूथ के दिमाग में कुछ अच्छी बातें या कुछ अच्छी चीजें उन तक पहुंचाई जाए देखो जहां तक तो मैं वे धर्म की बात कर रहा हूँ गुरबाणी धर्म है गुरबाणी धर्म का ही प्रचार करती है जी। बेधर्म ही समझाया उन्होंने बवे की समझाया मैंने पंजाबी भाषा में अपनी में चार हजार घंटे का डाउनलोड कर रखा है गुरबाणी के चार हजार घंटे के हमारी जो सिखों की यूथ है वो तो इसमें आ गई सारी उनके लिए तो बहुत कुछ है वो कर रहे हैं ये बैठे हैं सारे यूथ ही है जी। जी। ये पीछे लड़की है वो भी यूथ ही है ना जी जड़े कितने हैं इसे पता है मेरे साथ आते जाते रहते हैं वो तो जागरूक हो गए अब मैं हिंदी में करने जा रहा हूँ वक्त कबीर की वो बरेली में अब जब हिंदी में करूँगा तो सब सामने आ जाएगा कुरान वाले कुरान के जो अर्थ हैं वो ठीक करने जा रहे हैं अब कुरान के भी अर्थों के अनर्थ किए हैं गुरबाणी के भी अर्थों के अनर्थ किए हैं जब ये ठीक चल रहा है काम मैं बता रहा हूँ ये बहुत तेजी से चल रहा है काम अब यूथ को अभी पता आहिस्ता आहिस्ता लगेगा लेकिन वो जो दूसरी हमारे खिलाफ पार्टी है ना उनके चैनल हैं वो लोग उनको देखता है जो यूथ बहुत सा यूथ ऐसा उन्हें हमारे अच्छे नहीं लगते अब उसे क्या करेंगे तुम वो अश्लीलता कोई देखना चाहता है वो अश्लीलता फैलाते हैं समस्या ये है कि हर आदमी की रुचि एक नहीं होती लीडरों को समझना चाहिए बदलना चाहिए जो नीचे वाले लोग हैं वो तो कई प्रकार की उनकी अलग अलग रुचि है उसे आप कैसे बदलेंगे बदलेंगे लीडर लोग अब धर्म जब इकट्ठे होके एक ही चीज का प्रचार करेंगे तो बहुत जल्दी इसमें एक सौ तिरानवे देशों के साइन हैं एजेंडे पे ऐसी बात नहीं है अब ईरान में आठ दस मुल्क हैं ईरान का उसी पैटर्न पे राज चल रहा है मुसलमान देश सारे इसी पैटर्न पैटर्न पे बहुत जल्द आने वाले हैं सबको यू जागरूक हो जाएगा वो बैन लगा देंगे मीडिया पे उन्होंने जो बैन लगाए हैं ना ये फिल्मों फिल्मों पे मुसलमान अच्छा किया है लेकिन हमारे लोग तो उसके विरुद्ध है ये नहीं चाहते उधर को हम जाएं धर्म की तरफ को इनकी दुकानदारी बंद हो जाएगी जी। ये भी तो देखो शैतान की और भगवान की लड़ाई है भगवान की लड़ाई हम लड़ रहे हैं भगवान के बंदे हम भगवान के बंदे हैं पब्लिक के सेवक हैं पब्लिक के सेवक हैं भगवान के बंदे हैं भगवान भी सेवा ही कर रहे है हमारी बताओ कैसे क्या लेता है बारिश पड़ी किसी ने को पैसा दिया दिया? करी बारिश भगवान ने ये सिस्टम किसने बनाया भगवान ने वो सेवा करता है हमें कहता तुम भी सेवा करो <clears throat> भगवान के बंदे भगवान के एजेंट होते हैं मैसेंजर होते हैं मैसेज देते हैं उसका अपने करैक्टर के जरिए मैसेज देते हैं ऐसा कुछ करते हैं जो भगवान चाहता है जो. उनका वो ऐसा कुछ करते हैं जो भगवान को अच्छा लगता है इंसान को भले अच्छा लगे ना लगे ये बात नहीं है उन पर भक्तों ने जो कुछ किया पब्लिक को अच्छा राजा को अच्छा क्यों नहीं लगा तो राजा शैतान था जो राज करने की इच्छा रखता है वो शैतान है भगवान का राज है लेकिन भगवान नजर कहीं नहीं भगवान को टैक्स लेता है बताओ नहीं हर राजा टैक्स लेता है जी भगवान ने कहा बैरियर लगा रखा है ये बताओ कहीं भी नहीं टैक्स लेता है कोई नहीं फिर इंसान क्यों लेता भाई ये बैरियर किसने बनाए इंसान ने बना तोड़ दो इन्हें बैरियर को जी पंछियां उड़ के चले जाते हैं कोई पासपोर्ट होता है नहीं तोड़ दो सबको जी यूथ खड़ा होके तोड़ दे सब सब ठीक हो जाएगा जी दुनिया का यूथ खड़ा हो जाए सब बैरियर तोड़ दो जी कुछ नहीं हमें चाहिए जहां मर्जी हम जा सकते हैं जहां मर्जी नौकरी कर सकते हैं जहां मर्जी शादी कर सकते हैं जी। तोड़ दो सब भगवान तुम्हारे साथ है लेकिन तुम्हें तो लड़ाया जाता है ये देश हमारा है देशभक्ति है ये है वो है भगवान कहाँ गया भगवान भक्ति छोड़ के देशभक्ति ले आए जी। बदमाश बैरियर लगाने थे ना बांट दिया तुमको इन बातों को समझना होगा भगवान भक्ति को देशभक्ति बना दिया कि बांट दिया बैरियर लगाने हैं उन्होंने टैक्स है तुमसे आप ऐश करनी हैं तुमसे काम करवाना है तुम तो भेड़ बैल हो जो तो तुम भूल तुम खाओ नाज हम खाएँगे ये तो वो बात है